ये है अपनी टाइटेनियम आर्मी के अंदर नया फैमिली मेंबर। तो आज से इस गाड़ी की जो की है मैं संभलाता हूँ टीम को। आज से ये गाड़ी तुम्हारी, इसके साथ में जो कुछ भी करना है तुम करो, तुम्हें पूरी की पूरी छूट है। आइए देखते हैं, बैठ कर मजा आएगा।